নতুন এমএলএ হোস্টেলে একমাত্র বিধায়কদের গেস্টদেরকে ভিতরে যাওয়ার অনুমতি দেওয়া হয় মঙ্গলবার এই হোস্টেল ভিজিট করার সময় সাংবাদিকদের এসব কথা বলেন রাজ্য পুলিশের মহানির্দেশক অনুরাগ ধেনকর রাতে গেইটেও সিকিউরিটি ছিল তাহলে সোমবার রাতে এই এমএলএ হোস্টেলে কোন তারা গেস্ট ছিল তারও খোঁজ পেয়েছেন মহানির্দেশক বলেছেন যারা এসেছিল তাদেরকে চিহ্নিত করা হয়েছে গেটে সিকিউরিটি থেকে থাকলে তাহলে সেই সময় তারা কি ভূমিকা পালন করছিল এসব প্রশ্ন এখন জনমনে পাক খাচ্ছে মহানির্দেশক বলেন সিকিউরিটি ব্যবস্থার বিষয়টি দেখছি এবং ঘটনার তদন্ত হচ্ছে मिस्टर फिलिप फिलिप उनके साथ में कुछ लोगों की कहा सुनी हुई थी आर्ग्यूमेंट हुआ तो हम आज वही देखने आए हैं कि कौन लोग थे और यहाँ पे क्या सिक्योरिटी तो अरेंजमेंट है उसके और हम इसके अंदर नहीं कर सिक्योरिटी और कैसे कि इसका एक जो घटना है उसको तो रोका जा सके उसको अंदर किसी को आइडेंटिटी क्या क्या आइडेंटिफाइड है हाँ कितने लोग थे तीन लोग थे दो या तीन लोग थे और वो यहाँ पे गए थे किसी के गेस्ट बन के ही गए थे तो उनको हम देख रहे हैं में इस तरह के आ, तो है यहाँ पे गेट पे सिक्योरिटी है अगर आर्ग्यूमेंट किस कुछ लोगों का हुआ दो तीन लोगों का आर्ग्यूमेंट हुआ ऑनरेबल एम एल ए के साथ और इसीलिए हम आज आए हैं कि कौन लोग थे कैसे थे और इसमें इन्वेस्टिगेशन चल रही है और इसके साथ साथ में हम अभी हमने बात भी की है कि हम कैसे इसको और दुरुस्त পাঁচ দশক ধরে গ্যাস অম্বল ও পেটের সমস্যা একমাত্র সমাধান গ্যাস নল